हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने नोकिया G42 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको जो है ना, मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक छोटा सा पेज आएगा इस तरीके का, इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है, तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है? देखिए, हमारा मोबाइल फ़ोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फ़ोन का स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है, ऐसी बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की कमियाँ जो हैं वो दूर हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि देखिए, यहाँ पर जो है ना, आपको अपने मोबाइल फ़ोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में जो है ना, वो धूल-मट्टी थोड़ी बहुत जमा हो जाती है, जिसकी वजह से साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना, स्पीकर को हल्के हाथों से साफ करना है, ज़्यादा ताकत या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो आपको फ़ोन को, स्पीकर को जो है ना, वो हल्के हाथों से साफ करना है, इस बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब आपको जो है ना, कुछ बातें और ध्यान रखनी है। देखिए दोस्तों, आपके फ़ोन का जो ब्लूटूथ होता है ना, अगर ये आपका किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा पहले से, तो आपके स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आएगी, तो आपका ब्लूटूथ बंद कर देना है। अब आपको एक काम और करना है। देखिए, अगर आपके फ़ोन का एयरप्लेन मोड भी अगर चालू हो रहेगा, तो इससे भी आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको एयरप्लेन मोड को भी बंद कर देना है और ये भी ध्यान रखना है, आपके फ़ोन का जो डू नॉट डिस्टर्ब सेटिंग होती है ये वाली, अगर ये भी आपकी चालू रहती है, तो इसे भी आपको बंद कर देना है, ठीक है। और आपका मोबाइल फ़ोन अगर साइलेंट मोड पे एक्टिवेट पहले से है, तो आपको अपने फ़ोन को साइलेंट मोड से भी हटा देना है, ठीक है। ये मैंने आपको कुछ 3-4 सेटिंग्स बताई है, अगर इनमें से कोई भी सेटिंग अगर चालू रहेगी ना, तो आपके फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको इन बात का ध्यान रखना है, ठीक है। अब दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना, अपने मोबाइल फ़ोन का एक बार सॉफ्टवेयर चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में भी कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है? देखिए, इसके लिए आपको ना, सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट चालू रखना है। इसके बाद मोबाइल फ़ोन का आपको सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको जो है सबसे नीचे की साइड सिस्टम पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। तो आपको इस वाले पेज पे अगर कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन के स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस करना है, ये है, आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए, आपको अपने फ़ोन को रीसेट तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर काम नहीं करते हैं, तब रीसेट करना है अपने फ़ोन को, अदरवाइज़ नहीं करना है, ठीक है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो इस वीडियो में मैंने आपको जितने ही प्रोसेस आपको बताए हैं, सारे आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर ये सारे प्रोसेस यूज़ करने के बाद भी आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती, तो आपको करना क्या है? देखिए, आपके फ़ोन का जो सर्विस सेंटर होगा ना, वहाँ पर आपको चले जाना है, अपना फ़ोन को वहाँ पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूँ, देखिए, हो सकता है आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी, जिसकी वजह से आपके स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना, वो मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के ज़रिए बताए हैं। अगर मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर की किसी कमी की वजह से अगर ये स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, अदरवाइज़ आपको अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना पड़ेगा।